नमस्कार, मैं विनीता मालावत। आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी को फौरन दूर करने वाले काढ़े के बारे में। आपने अगर गौर किया हो तो पिछले 1-2 सालों से भारत सरकार ने कई सारी दवाइयां बैन की है जो काफ़ी प्रचलन में थी। इनमें सर्दी जुकाम की मेडिसिन भी शामिल है। वैसे अमेरिका और अधिकतर विकसित देशों ने यह मेडिसिन पहले से बैन कर रखी थी क्योंकि इनके फायदे कम और साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होते थे। आज हम आपको सर्दी जुकाम को फौरन दूर भगाने के लिए कुछ आयुर्वेदिक काढ़ा बताएंगे। काढ़ा एक आयुर्वेदिक पेय है जिसको पीने से बॉडी की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। सर्दी के मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी जुकाम की शिकायत रहती है। ऐसे में सबसे बेटर ऑप्शन है घर का बना हुआ काढ़ा। काढ़ा बनाने की सामग्री आपको अपनी रसोई से ही मिल जाती है। आइए जानें काढ़ा बनाने की विधि। 5 काली मिर्ची, 7 से 8 तुलसी की पत्तियां, 1 बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, 2 कप पानी में उबालें। अब 5 मिनट तक उबलने दें, फिर छान कर गरम गरम ही पिए। ज़्यादा सर्दी जुकाम हो जाने पर सांस की नली बंद होने लगती है। काढ़ा इसमें तुरंत आराम दिलाएगा। इस काढ़े के सेवन से डाइजेस्टिव सिस्टम भी बेटर होता है। इसके सेवन से ब्लड प्रेशर व कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रण में रहता है। दूसरा है 2 कप पानी में आधा चम्मच इलायची पाउडर डालकर लगभग 10 मिनट तक उबालें। अब इसमें 1 चम्मच शहद डालें, गर्मा गर्म इसे पिए। यह काढ़ा सांस की परेशानी से राहत दिलाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट दिल की बीमारी का खतरा कम करता है। तीसरा काढ़ा है 10 तुलसी की पत्तियां, 4 से 5 लौंग कूटकर 2 गिलास पानी में डालकर उबालें। जब पानी उबलकर आधा रह जाए तो इसे 1 गिलास में छानकर इसमें काला नमक स्वाद अनुसार डालें और उसके बाद इसे पी लें। यह काढ़ा सर्दी जुकाम में किसी वरदान से कम नहीं है। इसके सेवन से जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। ये तीनों ही काढ़े बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। आप कोई सा भी काढ़ा पी लें, आपको तुरंत राहत मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, लाइक करें और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।